छिंदवाड़ा में अभी तक 16 बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। आज भी एक बच्चे की जयूषा यदुवंशी की मौत की खबर है, 12-12:30 बजे हमें मिली है और अब इस तरह 16 मृत्यु हो चुकी है। 16 ये 2 वर्ष की बच्ची थी, जुनारदेव की रहने वाली थी। ये करीब 7 दिन से ज्यादा समय से थी। वहाँ अभी 5 बच्चे भी एडमिट हैं। हालत कैसी सर उनकी? सीरियस सर। नहीं, हमारे एक डिप्टी 3 कारपोरेट मजिस्ट्रेट जिसमें एक डिप्टी कलेक्टर भी है, वो नागपुर में है, अलग अलग अस्पतालों में है और ये सतत संपर्क में है वहाँ के हॉस्पिटल मैनेजमेंट से। बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण दिखवा रहे हैं और उनको हर तरह की जो आवश्यकता है, नीड्स है, उनकी पूर्ति कर रहे हैं। उसमें छिंदवाड़ा के 3 डॉक्टर्स और 3 एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हैं। नहीं, इसके बारे में मुझे नहीं।